और आज हम जो 60% कीबोर्ड लेकर आए हैं ये फीचर से भरपूर है और इस प्राइस में अनमैच्ड है। मेरी नज़र में 6000 के अंडर ये एक बेस्ट कीबोर्ड इसलिए है क्योंकि ये ट्राई मोड के साथ आता है और ये गेट्रॉन स्विचेस में आता है जो कि हॉट स्वैपेबल ऑप्टिकल स्विचेस हैं। और इसके साथ आप बॉक्स के साथ चेक कर सकते हैं कि इसके साथ ये स्विच पुलर और की कैप पुलर भी साथ आता है। जैसे कि मैंने बताया है कि ये ट्राई मोड मीन्स वायरलेस 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और ब्लूटूथ के साथ कंपेटेबल है और ये पुडिंग की कैप्स के साथ आता है जो कि ड्यूअल शॉट आपको RGB प्रोवाइड करते हैं। ये एक फुल RGB कीबोर्ड है। आप इस पर कोई भी कलर सेटअप कर सकते हैं। पूरा कीबोर्ड एक ही कलर का भी हो सकता है और इसमें बहुत ही ज़बरदस्त लाइटिंग मोड्स हैं। और ये चेक कर सकते हैं आप इसमें कि ये रेड स्विचेस के साथ आता है और ये हॉट